रोड पर ये मशीन जब चल रही होती है तो हमारी जुबान से एक ही लफ्ज निकलता है, वो देखो जेसीबी। फिर वो चाहे किसी भी कंपनी की क्यों ना हो, बुलाएंगे तो हम इसे जेसीबी कहेंगे ही। पर आप में से ज्यादातर लोग नहीं जानते होंगे कि इस मशीन का एक्चुअल ओरिजिनल नेम कुछ और ही है। जिसे आप हर बार जेसीबी जेसीबी कह के बुलाते हैं, उसे रियल में बैकहो लोडर कहा जाता है। टेक्निकली भाषा में बात करें तो जेसीबी एक कंपनी का नेम है जो इस बैकहो लोडर को बनाती है। समझ गए ना? तो बैकहो लोडर एक प्रोडक्ट है और इसे बनाने वाली कंपनी को जेसीबी कहते हैं। जैसे हम टूथपेस्ट को कोलगेट कहते हैं, जबकि टूथपेस्ट एक प्रोडक्ट है और कोलगेट एक कंपनी है जो इसे बनाती है। बाइक को होंडा कहना, मोबाइल को फोन कहना, वगैरह वगैरह। अब ऐसे ही चीजों को बुलाने की आदत है।